सो हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और गाइस, आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि गाइस, अगर आपके पास Redmi Note 9 और 9 Pro है और गाइस उसमें स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो ठीक से बज नहीं रहा है, तो गाइस आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप स्पीकर को क्लियर कर सकते हैं। तो गाइस, आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको करना है। तो यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग ओपन करना है और सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखता है। तो आपको ऊपर की ओर कुछ इस तरीके से स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो इस वाले सेटिंग को आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखता है। तो यहाँ पे गाइज आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर स्पीकर। तो इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने क्लियर स्पीकर का एक और ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। तो ऑन करने के बाद गाइस यहाँ पे 30 सेकंड तक गाइस यहाँ पे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो बजेगा। तो बजेगा, उसके बाद आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद गाइस आपके फ़ोन में आवाज़ भी एकदम क्लियर हो जाएगा और गाइस आपका फ़ोन का जो स्पीकर है वो गाइस पूरी तरीके से नया बन जाएगा। तो इस तरीके से आप Redmi Note 9 और 9 Pro में गाइस इस तरीके से स्पीकर को क्लियर कर सकते हैं। तो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।